व्यूवर, मैं आपका भाई फादर हसन। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हसनैन गुड फार्म। दोस्तों, आज हम आपको दिखा रहे हैं हमारे फार्म पर बकरे कुछ खड़े हैं। तकरीबन ये मक्खी चीने प्रिंट के बकरे हैं। तकरीबन 32 से 33 बकरों की लाट है। ये चेक करें भाई, कुछ इसमें आनर हैं, कुछ खसी भी हैं। ये देखें, सारे बकरे दो दो दांत है ये जी, माशाल्लाह। चेक करें, ये हमारे पास ही बकरे खड़े हैं। ये देखें जी, ये दो दो दांत बकरे हैं ये सारे ही। ये देखें भाई, ये सारे दो दो दांत बकरे हैं। तकरीबन 32 बकरों की लाट है। ये चेक करें माशाल्लाह, दूंदे खसी बकरे। कुछ इनमें आनर भी हैं। ये देखें जी माशाल्लाह, क्वालिटी वाले बकरे हैं। ये देखें जी, इनमें छोटे भी हैं, बड़े भी हैं। किसी भाई को चाहिए लाड़ के हिसाब से भी मिल जाएंगे आपको। अगर कोई एक एक करके लेगा उसका अलग रेट होगा। ये देखें जी भाई, चेक करें बकरे माशाल्लाह, सारे दो दो दांत और खूबसूरत बकरे हैं। ये सारे बकरों की लाट है। ये देखें जी, सारे खूबसूरत बकरे हैं। ये देखें जी, ये तकरीबन 32 बकरों की लाट है हमारे पास। ये जी चेक करें। ये भाई रेटों की बात की जाए तो कोई भाई अगर लाट लेगा पूरी हमारे पास 32 बकरों की लाट में, ये होता है कि भाई छोटे भी होते हैं, बड़े साइज़ के बकरे भी होते हैं। ये सारे, क्योंकि इनमें बकरों में है ना 80 से 85 केजी का, 1000 का बकरा भी है इसमें। जो हम आपको लाट का रेट देंगे वो मुनासिब रेट देंगे। लाट में ये होता है छोटे बकरे बड़े बकरे मिक्स होते हैं। ये भाई लाट का आपको रेट मिल जाएगा 67,000 के हिसाब से। यदि चेक करें माशाल्लाह, बकरे इसमें बड़े भी हैं छोटे भी हैं। 67,000 के हिसाब से आपको मिल जाएगा फैनली रेट। जिस भाई को चाहिए हमसे रब्ता कर सकता है। अगर किसी भाई ने एक एक लेना है उनका भाई अलग रेट होगा। ये देखें जी, इनमें बड़े बकरे भी खड़े हैं। ये देखें, छोटे भी हैं, देख रहे हैं आप। ये चेक करें भाई जोड़ी, ये भैया आपको 67,000 का 68,000 के हिसाब से आपको ये मिल जाएगी लाट। ये देखें, ये सारे बकरे हैं, इनमें खसी भी हैं और आनर भी हैं। ये देखें बकरे माशाल्लाह सारे खूबसूरत हैं भाई। जिन भाई को चाहिए हमसे रब्ता भी कर सकता है। ये चेक करें भाई, सारे ही हैं। हमारा नंबर लिख लें 0304 9096 494। अंकल जी, अगर कोई पूरी लाट लेगा तो फाइनल रेट कहाँ होगा? ये फाइनल रेट इसका हमने आपको बता दिया है 67,000। हाँ जी। अगर कोई एक हमारे पास 1,10,000 का बकरा भी है, 1,15,000 का भी बकरा है, 20 का भी है। जी जी, इसीलिए हमने सबका मुनासिब रेट रख के बता दिया है कि 67,000 पे ही जानवर के हिसाब से लाट का सौदा होगा। ये देखें भाई, 67,000 के हिसाब से आपको ये बकरे मिल जाएंगे। मजीद अगर कोई भाई एक दो लेना चाहे तो वो जो फिर पसंद करेगा फिर उसके हिसाब से जो भाई एक दो लेगा उनका भाई अलग रेट होगा, क्योंकि इनमें ना बकरों की लाटों में छोटे बकरे भी हैं, बड़े भी हैं। ये फिर भी लाट के हिसाब से आपको सस्ते पड़ जाएंगे। किसी भाई ने एक दो लेने हैं तो भाई उनका अलग रेट होगा। जी चेक करें, जिन भाई को चाहिए हमसे रब्ता कर सकते हैं। भी खड़े हैं, ये देखें जी, ये हमारे पास ये भी दो दो दांत बकरे हैं। ये जी माशाल्लाह चेक करें, बकरे सारे खूबसूरत हैं। सलाट में ये भी मौजूद हैं। जिन भाइयों को चाहिए वो हमसे रब्ता कर सकता है। एक भी मिल जाएगा, 5 लेना 6 लेना, जिनसे वो हमसे रब्ता कर सकता है। ये देखें बकरे माशाल्लाह ये भी अच्छे हैं।